हेलो दोस्तों, वेलकम टू डोभाल टॉक। बहुत जल्द एक महा आंदोलन किया जाएगा, जिसके बाद उम्मीद की जा रही है कि आप लोगों की रेलवे ग्रुप डी की एग्जाम डेट जारी हो जाएगी और रेलवे का पूरा कैलेंडर भी जारी हो जाएगा। अब यार, महा आंदोलन की बात करने से पहले दो तीन डाउट आपके सॉल्व कर देता हूं, जो मेरे पास ना बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। सबसे पहला डाउट तो यही पूछा जाता है कि कोर्ट केस का क्या चल रहा है, रेलवे ग्रुप डी का कोर्ट केस कहां तक पहुंचा। देखो यार, कोर्ट केस के बारे में अभी मैं या फिर कोई भी यूट्यूबर या फिर कोई भी टीचर आपको क्लियरली कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि मैं ना रेगुलर बेस पे वेबसाइट चेक करता रहता हूं। वहां पर सिर्फ एक ही चीज लिखी रहती है कि केस इज नॉट ऑन द लिस्ट। अब यार, इसका मतलब क्या है समझ ही नहीं आता। केस लिस्ट में ही नहीं है, पता नहीं केस की सुनवाई अभी तक हुई है नहीं हुई है। अब मैं ना ऐसे स्टूडेंट्स फाइंड करने की कोशिश कर रहा हूं जिन्होंने केस किया था, क्योंकि ऐसे स्टूडेंट से ही शायद कुछ पता लग सके, क्योंकि उन्होंने एक लॉयर किया होगा, क्या पता उस लॉयर को कुछ पता हो। तो यार, ऐसे आप में से अगर कोई स्टूडेंट है तो मुझे इंस्टा पे कांटेक्ट करें, ताकि मैं आप लोगों से डिटेल लेकर वीडियो बनाकर सबको बता सकूं। सेकंड डाउट मेरे से पूछा जाता है कि ग्रुप डी का एग्जाम एनएससीआईटी लेगा या टीसीएस लेगा। देखो यार, ये ना एक रहस्य बना हुआ है कि एनएससीआईटी लेगा या टीसीएस लेगा। वैसे तो 90% जितने भी यूट्यूबर्स हैं, जितने भी टीचर्स हैं, वो यही प्रिडिक्ट करते हैं कि टीसीएस एग्जाम लेगा, लेकिन अभी भी कुछ भी कंफर्म नहीं हुआ है, तो अभी हम क्लियरली नहीं कह सकते। बाकी इस चीज को लेके ना आप ज्यादा टेंशन मत लिया करो, चाहे आपका एग्जाम एनएससीआईटी ले, चाहे आपका एग्जाम टीसीएस ले। सबसे बड़ा जो मेन मुद्दा अभी है ना, वो ये है कि रेलवे ग्रुप डी की एग्जाम डेट्स आनी चाहिए। एक बार एग्जाम डेट्स आ जाए, फिर तो एग्जाम कोई भी ले आप लोग दे ही दोगे। अब बात करते हैं महा आंदोलन की। यार, बहुत सारे स्टूडेंट ना कमेंट करके लिखते रहते हैं मेरे को कि यार, टीचर्स की बस मीटिंग्स पे मीटिंग्स चल रही है, अब टीचर्स कुछ करेंगे भी या फिर मीटिंग ही करते रहेंगे। देखो यार, मैं आप लोगों को बता देता हूं, जब भी कुछ बड़ा कदम उठाया जाता है ना, वो तभी सक्सेसफुल हो पाता है अगर उसे प्रॉपर प्लानिंग के साथ किया जाए। इससे पहले भी ट्विटर कैंपेन किए गए, इससे पहले फिजिकल प्रोटेस्ट तक हुआ, लेकिन पूरी प्लानिंग के साथ इतने बड़े लेवल पे कुछ नहीं हुआ था। इसी वजह से उसका इतना ज्यादा इंपैक्ट नहीं हुआ। और यार, जब कुछ बड़ा कदम उठाया जा रहा हो जो आज तक ना हुआ हो, आज तक आपने कभी सुना कि 70-80 टीचर्स एक साथ बैठ के मीटिंग कर रहे हैं किसी एक ही मुद्दे पे? ऐसा आज तक नहीं हुआ था, पहली बार हो रहा है, मतलब कि बहुत बड़ा कदम उठाया जा रहा है। अब जितना बड़ा कदम होगा उतनी ही बड़ी उसकी प्लानिंग भी करनी पड़ेगी, अदरवाइज वो सक्सेसफुल नहीं हो सकता। और यही कारण है कि टाइम लग रहा है। और बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे थे कि खान सर हमारे साथ नहीं आ रहे, खान सर हमारा साथ नहीं देते हैं। तो ऐसा नहीं है, मेरे सुनने में आया है कि खान सर भी आप लोगों के साथ हैं, और बड़े बड़े जो अभिनय सर हैं वो भी आपके साथ है। कल भी एक मीटिंग हुई थी, उसमें अभिनय सर भी थे। तो यार, आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा ये पॉजिटिव न्यूज है। बहुत जल्द एक महा आंदोलन होगा, और ये ऐसा आंदोलन होगा जो आज तक यूट्यूब पे नहीं हुआ है, या फिर टीचर्स ने मिलकर डिजिटली या फिर फिजिकली ऐसा कुछ नहीं किया है। और इस आंदोलन के बाद तो ये उम्मीद ही की जा रही है, लगभग आप 100% समझ सकते हो कि आप लोगों की रेलवे ग्रुप डी की एग्जाम डेट रिलीज हो जाएगी, और साथ में आप लोगों का पूरा कैलेंडर भी जारी होगा। लेकिन उसके लिए जरूरी है कि आप लोग भी साथ दो। बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट तो कर देते हैं, लेकिन यार, वो बहुत सारे अलग अलग टीचर्स को अपने साथ नहीं जोड़ते हैं। मैंने आप लोगों को अपनी पिछली वीडियो में भी बताया था, जितने टीचर्स को आप जानते हो उनको अपने साथ जोड़ो। जितने ज्यादा जनों को आप जोड़ोगे उतना आपका बेनिफिट होगा, क्योंकि एक एक टीचर के साथ ना लगभग 20-20, 30-30 स्टूडेंट जुड़े हुए होते हैं। अगर कोई ऑफलाइन पढ़ा रहा है तो कम से कम 50-100 स्टूडेंट एक टीचर के साथ जुड़े होते हैं। चाहे कोई क्वेश्चन हो, डाउट हो, या फिर कोई कॉन्सेप्ट समझ में ना आए, बोर्ड हो चाहे जेई नीट हो, इन सभी चीज़ों का सॉल्यूशन है फिलो ऐप। अपने डाउट को किसी भी समय सॉल्व करें 3 इजी स्टेप्स में। सबसे पहले फिलो ऐप को प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कर लें। अपने मोबाइल नंबर से साइन अप करें। जो क्वेश्चन पूछना है उसकी फ़ोटो लें या फिर टाइप करें और उसको सबमिट कर दें। फिलो 60 सेकंड के अंदर आपको इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ फ़ोन में कनेक्ट कर देगा। तो फ्रेंड्स, कोई भी डाउट हो, जस्ट आस्क फिलो। 10% डिस्काउंट के लिए मेरा कूपन कोड यूज़ करना, और ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ऐसे करते करते जब आप 10 जनों को जोड़ोगे, वो आगे 10 जनों को जोड़ेगा, वो उसके आगे 10 जनों को जोड़ेगा, तभी तो बेनिफिट होगा। महा आंदोलन का मतलब क्या होता है? सब लोग साथ में मिलकर कुछ डिसीजन ले, चाहे वो टीचर हो चाहे वो स्टूडेंट हो। और स्टूडेंट्स के बिना तो ये पॉसिबल ही नहीं है। टीचर्स कितने आ जाएंगे, कितने टीचर्स आ जाएंगे? 100 आ जाएंगे, 150 आ जाएंगे, 200 आ जाएंगे। लेकिन जब बात आती है स्टूडेंट्स की, तो स्टूडेंट कितने आएंगे? 1000 आ सकते हैं, 10,000 आ सकते हैं, 1 लाख भी आ सकते हैं। तो इस आंदोलन को स्टूडेंट सफल कराएंगे। तो जितने भी टीचर्स आपके ऑफलाइन जानने वाले हैं, सबको साथ जोड़ते चलो। और ये टेंशन मत लो कि मीटिंग पे मीटिंग हो रही है, बहुत जल्द रिजल्ट आएगा। लगभग मान के चलो 5 से 7 दिन के अंदर ही आपको रिजल्ट मिल जाएगा, और क्या करना है ये भी आपको बता दिया जाएगा।
बाकी मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।